हेलो एवरीवन, वेलकम टू SDR स्टडी क्लासेस यूट्यूब चैनल। दोस्तों, NTPC का टाइपिंग टेस्ट का जो एग्ज़ाम हुआ था 12 अगस्त का शिफ्ट 1 का, उसको कैंसिल किया गया था। कुछ टेक्निकल इशू आ गया था जिसके कारण स्टूडेंट रीटाइप नहीं कर पा रहे थे। तो स्टूडेंट ने RRB को कंप्लेन किया तो RRB ने एग्ज़ाम कैंसिल किया और फाइनली आपका एग्ज़ाम जो टाइपिंग स्किल टेस्ट का आज ही यानी कि 27/8/2022 को संपन्न हो गया है। यानी कि शिफ्ट 1 वाले कैंडिडेट जिनका 12/8 को एग्ज़ाम था, उसका एग्ज़ाम कैंसिल करके RRB ने नोटिस जारी किया था कि आपका एग्ज़ाम अब 27 अगस्त को होगा, जो कि आज संपन्न हो गया है। तो इस वीडियो में जानेंगे कि आपका टाइपिंग स्किल टेस्ट जो हुआ है सभी शिफ्ट का, अब तो हो ही गया, तो आंसर की रिस्पॉन्स शीट इसका कब तक आ सकता है और इसका NTPC का टाइपिंग का रिजल्ट कब तक आ सकता है, तो इस वीडियो में जानेंगे। तो वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, जो लोग चैनल पे नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए रेलवे भर्ती से लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। तो देखिए, NTPC का जो आपका टाइपिंग हुआ है इसका आंसर की आप लोग 4 से 5 दिन में चेक कर सकते हैं। यानी कि मैक्सिमम 5 दिन के अंदर में ये लोग रिस्पॉन्स शीट जारी कर देंगे, क्योंकि जो NTPC का आप लोग अंदाज़ लगा सकते हैं, NTPC का CBT 2 का जब एग्ज़ाम हुआ था तो एग्ज़ाम संपन्न होने के मात्र 5 दिन में ये लोग नोटिस निकाल दिए थे आंसर की का। तो यहाँ पे तो कैंडिडेट भी कम है और यहाँ पे भी उतना चेक करने का प्रोसेस भी नहीं है, क्योंकि जो सॉफ्टवेयर पे टाइपिंग हुआ है सॉफ्टवेयर से ही पता चल जाएगा कि कितने कैंडिडेट कितना करेक्ट किए हुए हैं, केवल उसको जारी करना रहता है। तो इसमें मुझे लगता है कि ज़्यादा लेट नहीं होने वाला है। आप लोग 2 या 3 तारीख तक, यानी कि 2 या 3 अक्टूबर तक आंसर की आपका जारी कर दिया जाएगा NTPC का टाइपिंग टेस्ट का। और फाइनल अगर इसका रिज़ल्ट की बात की जाए तो टाइपिंग का रिज़ल्ट मैक्सिमम चांस है कि 15 सितंबर तक या 15-16 सितंबर के आसपास टाइपिंग का आपका रिज़ल्ट आ सकता है NTPC का। तो ये कुछ अपडेट है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि यानी कि NTPC का टाइपिंग तो आज संपन्न हो ही गया। RRB गुवाहाटी का रह गया है तो उसका अलग चल रहा है, तो उसका तो बाद ही में होगा टाइपिंग स्किल टेस्ट। लेकिन बाकी के जो सभी RRB है जिनका टाइपिंग स्किल टेस्ट संपन्न हो गया है, यानी कि आज लास्ट था जो कि शिफ्ट 1 का कैंसिल हुआ था 12 अगस्त का, उसका आज एग्ज़ाम संपन्न हो गया है। तो टाइपिंग स्किल टेस्ट तो आज संपन्न हो गया, इसका आंसर की आप लोग जरूर चेक कर सकते हैं। यानी कि मैक्सिमम चांस है कि 5 से 6 दिन के अंदर में ये लोग जारी कर देंगे। यानी कि 2 से 3 अक्टूबर तक आंसर की आ जाएगा, जिसके कारण आप लोग देख सकते हैं कि कितना उसमें आप लोग करेक्ट किए हुए हो, कितना की स्ट्रोक आपने प्रेस किया है और कितना वर्ड आपका सही है, कितना गलत है, कितना स्पीड है, ये सब आप लोग चेक कर सकते हैं। लगभग 1 सप्ताह, मैक्सिमम कहें तो 1 सप्ताह के अंदर, यानी कि लगभग 2 से 3 अक्टूबर तक तो ये आंसर की जारी कर दिया जाएगा टाइपिंग टेस्ट का। तो ये कुछ अपडेट है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, जरूर कुछ अपडेट मिलता है तो मैं आपको अपडेट कर दूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।